मैं इकबाल लजीजी आई एम टॉकिंग अबाउट चिल्ड्रंस कफ। आज मैं बात करूंगा बच्चों की खांसी के बारे में। बच्चों के खांसी होने के बहुत सारे कॉजेज़ हैं। एक तो ये है कि मौसम का बदलना, कि मौसम बदलने के कारण भी बहुत सारी बच्चों में बीमारियां हो जाती हैं। उसमें से एक है खांसी, और इसके साथ साथ ही एक है ठंडे के मौसम में, और तीसरी चीज़ है कि प्रिकॉशन ना करना, यानी बद एहतियाती जिसको कहते हैं। तो मुख्तलिफ यानी डिफरेंट कॉजेज़ हैं बच्चों में खांसी होने के। आज हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि हम बच्चों की खांसी को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा। आइए हम आज कुछ मेडिसिन आपको बताएंगे जिसके ज़रिए से आप अपने बच्चों की खांसी को दूर कर सकते हैं। जैसा कि आप पहले देख सकते हैं, सबसे पहली मेडिसिन है बेलाडोना 30। इसको लेना है 3 बार। और इस मेडिसिन को भी लेना है 3 बार। और तीसरी मेडिसिन है जस्टेसिया क्यूब। इसको भी देना है 3 बार, 3 बूंद 3 बार। छोटे बच्चों को जिनकी उम्र 5 साल से नीचे है और जिनकी उम्र 5 साल से ऊपर है उनको लेना है 5-5 बूंद 3 बार, आधा कप सुसुम पानी के साथ। ये थी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जिसके ज़रिए से हम अपने बच्चों की छोटे बच्चों की जो खांसी को कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ही प्रिकॉशन करें। किसी ने कहा है कि प्रिकॉशन इज़ ए बेटर दैन मेडिसिन। प्रिकॉशन इज़ ए बेटर दैन टेक ए मेडिसिन, यानी कि एहतियात करना दवा लेने से बेहतर है। तो इसके साथ साथ क्या है कि उन कारणों से जिनसे हमारा बच्चा बीमार पड़ जाता है, जैसे बद एहतियाती, जैसे आज ठंडे के मौसम में बहुत सारी माएँ इसका इस्तेमाल नहीं करती, कि उनको कपड़ा नहीं पहनाती। इस चीज़ों का खास ध्यान रखा जाए। और आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, और कमेंट में बताएं कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस डिजीज़ के ऊपर बनाऊँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।